स्वागत है। आज जो वीडियो हम लेकर आए हैं उसका टाइटल है बहुत शर्म वाला है मेरे लिए लेकिन इसका टाइटल है कबीर एंड बियॉन्ड ऋतिक रोशन ट्रांसफॉर्मेशन। इससे पहले भी हम लोगों ने एक वीडियो देखी थी जब एक आई थिंक वो मिस्टर आनंद जो सुपर 30 उसके बाद आई थी ना, और उस टाइम पर भी हम लोगों ने ट्रांसफॉर्मेशन देखी थी ऋतिक रोशन सर की, और आज भी हम देखेंगे। बहुत हैंडसम है हमें पता है। चलिए पहले देख लेते हैं वीडियो, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले इस वीडियो के चैनल का ओरिजिनल लिंक जो है आपको हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें इनके चैनल को। उसके अलावा आप हमारे दूसरे चैनल का लिंक और इंस्टाग्राम का लिंक भी हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और फॉलो करें। तो चलिए देख लेते हैं एंड देन वी डिस्कस कि हम लोगों को कैसी लगी। लेट्स स्टार्ट विद द वीडियो। Unfortunately, it never really is. To convince the director and producer that I am not ready for this film right now, I stopped the meeting. And this is the fact, I stopped the meeting. Photo liya, a photo hai tak. I'll show you the photo. See the date, see the time, I just went inside and took this picture. Look at it. They saw the picture and they looked at me and said, this happened to me in 2012 before Krish. Oh my god. And I just couldn't believe this happening all over again. Having to start from zero all over again. Same situation, the slip disc and the pain and out of shape. I couldn't believe I let myself get back here again. To get me back somehow, I needed something to cause that shift. And I think Tiger came in as a blessing. Struggling to dig myself out of this hole. अच्छा, हमने थोड़ा भी पहले भी कबीर के बारे में क्लिप आई थिंक पहले भी आया था ना, तब इन्होंने रिसेंटली वो मूवी की थी ना सुपर 30। My body was so out of shape that I wanted it to move a certain way, and it just wouldn't move. My injuries just made it all the more difficult for me to get back, because every time I tried to do something that I used to do, it just flared up, and there were so many of them that I couldn't really handle it. It was really, really difficult. Maybe it's too heavy for now. No, do something else. I was Humpty Dumpty, and I had to be put back together again somehow. ये भी बहुत मुश्किल है। Oh my God. If this film is a failure, if I
don't reach where I am, at least I live these days doing what I love. That's it. That's important. Mm-hmm. 6 months of transformation and enjoy kiya. Nahi bana body. Nahi bana. Theek hai. 6 months maine enjoy kiya. Ya jis din mera ye ghutna aur wo handle theek ho gaya. I ain't trying to break you down, but for real, you might as well give up now. Think you got a chance, but I don't see how. Better retake grip when I hold that crown. My life. To give people what they've seen is redundant. It won't work. They have to always give something new, something more, little more. Even a little more. Ignite the room, like fire. Everything I touch, I consume. I'm keeping up while y'all just move. While you make breakfast, man, I'm on the move. I'm the first one in and the last one out. Whoever owns the place gotta drag me out. In me, I trust. See, I smell like success. This Elon Musk, huh? Hard. This ain't enough, huh? No fucks, I ain't scamming, you know black men, no blush, huh? Came here ready to fight on this night, you better just... It's a tragedy for people who are living in constant state of comparison, which is what I try and teach my kids, that you should be proud of the fact that you're giving your best. That's all you ever need to do. Giving his best. Are you giving your best? I don't ask them whether you came first, wow, second or third. Or last. I don't care. I genuinely don't care. But I want to ask him, did you put in every single ounce of your blood, sweat, everything? Did you put everything in it? Did you try your best? Then if the answer is yes, then yeah, fine. That's all you have to do. What can you do? What can you do? What can you do? Won't you come and see what it's like? Living by the rules that you write. You ain't all those lavish delights. Now you ain't no back in sight. All the little lies you recite just makes all the savage unite. Usually I'm very polite, but I'ma get savage tonight. You gonna have a dog being nice. Every single dog gonna bite. You might think I'm wrong, but I'm right. Just let it get a strong appetite. Hello, VJR, maybe best came in Manda. At 80. वीजर के साथ सोलह Yeah. Looking terribly sleepy, no?
फाइव्स ऑल सर वो लोग रेडी है चलो गिव मी 5 to 5, 10, 15 minutes So I think one of my most interesting characters that I've ever done. It's something that we discovered while we were on set. And slowly, I think we found the right tone. On set bhi karna padta hai. एंट्री होती है It's just an opportunity to be able to reach those moments, to live the moments that truly, truly matter. In the midst of the storm are the moments that truly matter. The connection that matters, the love that goes around, that is what matters. The end. Unfortunately, it never really is. It's never the end. It's never the end. You never really get to live the end. It is a strange truth. On to the next adventure. On to the next curiosity, the next wonder, the next thing to explore, next thing to learn. अगर मैं बात करूँ ना ऋतिक रोशन सर की ट्रांसफॉर्मेशन की तो सीरियसली मैं वैसे जब भी किसी जिम वाले बंदे को देखता हूँ या उस बंदे को देखता हूँ जिन्हें वेट थोड़ा कम किया हो तो मुझे देख ना थोड़ी सी शर्म सी आती है लेकिन अगर बात करें ना ऋतिक रोशन सर की तो नो डाउट अगर उनकी सुपर 30 मूवी देखें तो उसमें जो है वो जैसे उनका करेक्टर बनाया हुआ है और उसके बाद अगर वॉर मूवीज की तरफ आए तो उसका जो करेक्टर है टोटल डिफरेंट है वैसे ऑनेस्टली आई एम स्पीचलेस मुझे समझ ही नहीं आ रहा मैं क्या बोलूं मौजूद के साथ साथ मुझे भी शर्म आ रही है मैं भी थोड़ी यू नो मैंने भी वेट गेन कर लिया है तो मुझे भी वाकई में मेहनत करनी चाहिए और एक करेक्टर के पीछे कितनी मेहनत होती है वो हम लोगों को इस तरह की वीडियोस में नजर आता है बिल्कुल वैसे तो मोस्टली क्या होता है कि हमारे सामने मैंने पहले भी इस बार का केस जिक्र किया हमारे सामने 2-3 घंटे की मूवी होती है हम उसी को देख के जो है हर चीज डिसाइड कर लेते हैं लेकिन उसके पीछे होने वाली मेहनत जो है ना वो जब ऐसे क्लिप्स आउट हो फिर पता चलता है पुराने वक्तों की अगर बात करें तो पुराने वक्तों में इस तरह के क्लिप्स आउट नहीं थे होते बहुत कम होते थे ना होने के बराबर और अब आके कुछ ज्यादा आउट होना शुरू हुए हैं पुरानी जो मूवीज थी अगर मुझे अच्छे से याद है उनमें कुछ इतना ज्यादा फिटनेस फ्रीक लेकिन अगर पुरानी मूवीज की देखें जैसे आज कल VFX इफेक्ट्स होते हैं पुरानी मूवीज की बात करें तो वो पूरे पूरे स्टेज लगते थे पूरे पूरे सेट्स लगते थे तो वो भी तो एक मेहनत थी ना लेकिन हम वो चीज देख नहीं थे सकते लेकिन अगर आज की बात करें आज तो हर चीज आपको यूट्यूब पे पता चल जाती है कि कौन सी चीज कैसे हुई है जैसे ऋतिक रोशन सर की ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में बात करें तो नो डाउट कैलोरीज गेन करना वेट गेन करना बहुत आसान है खाते जाओ लेकिन जब इन्हीं कैलोरीज को बर्न करना हो ना तो दिन रात एक हो जाती है जो मुझे मेरे लिए भी बहुत एक यू नो मुझे मोटिवेट करेगी ये वीडियो देखकर वो ये कि उनकी एंकल में दर्द था उनके घुटने में दर्द था उनकी
बैक में जो डिस्क है वो डिस्प्लेस हुई हुई है शायद हो जाती है उस, कभी मुझे ये नहीं एग्जैक्टली नहीं पता, लेकिन इतनी सारी प्रॉब्लम्स के बाद इतनी मेहनत करना, इतनी स्ट्रगल, इतनी पेन, इतना स्वेट और इतना ज्यादा यू नो, वाकई में मुझे उनकी एक बात बड़ी अच्छी लगी कि आप अपना बेस्ट दो, आप को फिर बाद में रिजल्ट क्या आते हैं क्या नहीं आते उस पर अफसोस नहीं होगा, लेकिन ये कि आप अपना बेस्ट दें। अगर मैं इनकी बात करूँ ना तो ये फिर भी बहुत ज्यादा फिटनेस फ्रीक है मेरे मुकाबले में, क्योंकि ये हर दूसरे दिन या तीसरे दिन जो है ना अपने आप को यू नो तीसरे दिन मौजूद मैं कॉन्टिन्यूसली कर रही हूँ पिछले दिनों से, लेकिन अभी दो दिन हो गए भी नहीं गए। मेरी मिसाल वो वाली हो सकती है अंधों में काना राजा, ये वाली एग्जांपल मौजूद मेरे लिए फिट है, क्योंकि मैं भी अभी उतनी ज्यादा कंसिस्टेंट नहीं हो पा रही, लेकिन मैंने अभी यू नो शपथ ली हुई है कि मैं जरूर करूंगी। वैसे मैंने भी ऐसा शपथ ली है कि मैं जो है ना अपना वेट कम जरूर करूंगा, वाला नहीं और शपथ मौजा वाली नहीं, मैं देख रहा मैं इस साल करके दिखाऊंगा वेट कम। अच्छा, आप जो हाँ आप जो मुझे बातें करती है ना, आप जो भी बातें करती है मैं करूंगा, मैं इसके लिए ओट्स भी लेके आया हूँ। तो मुझे ये नहीं कि मुझे ये वीडियो देखकर इंस्पिरेशन मिली, लेकिन हाँ मेरा उससे पहले ही प्लान था, लेकिन इस वीडियो को देखकर ये जरूर मुझे एक चीज रियलाइज हुई है कि जैसे मुझे लगता है कि मेरे यहाँ पर हाथ में दर्द है या मेरे पैर में दर्द है या कहीं पर भी दर्द होती है, तो फिर मैं मुझे ऐसा लगता है कुछ बहुत ज्यादा हो गया है। लेकिन जब मैं इधर देख रही हूँ इस वीडियो में कि कितनी ज्यादा दर्द है, आई मीन आपको इवन के जब आप शूटिंग के लिए जाते हो उस पर भी आपको अपने मसल्स वगैरह उसके पंप करने के लिए आई थिंक दोबारा से वहां पर सेट पे सारी एक्सरसाइज वगैरह करनी पड़ती है, तो ईजी नहीं है। मतलब जितना जिस तरीके से उन्होंने ट्रांसफॉर्म किया अपने आप को, मैं कहूंगी ये बहुत बड़ी बात है। आई मीन पहले जब देखा था पेट ऐसे पूरा नजर आ रहा था, फिर उसके बाद यू नो जैसे जैसे साइडों से पेट आगे से पेट बिल्कुल और एक नजर आ एक जगह वो बैठे भी हुए थे तो साइडों पे वट भी पड़े हुए थे वो भी तो इन शॉर्ट काफी ज्यादा जो है कैलोरीज थी। लेकिन अगर बात जैसे उन्होंने अब ट्रांसफॉर्म किया है ना अपने आप को, माइंड ब्लोइंग वॉर मूवी में वाकई बहुत बहुत ज्यादा हैंडसम नजर आ रहे थे, इसमें कोई शक नहीं। वैसे अगर ट्रेनर्स की को भी क्रेडिट जाता है कि जिस तरीके से उन्होंने ट्रांसफॉर्म किया हर चीज का ख्याल रखना, ट्रेनर्स को भी जाता है, उसके बाद उन्होंने खुद कहा है कि इसका कुछ क्रेडिट जो है टाइगर श्रॉफ को भी जाता है। तो वैसे अगर टाइगर श्रॉफ की बात करें तो वो भी वॉर मूवी में बहुत अच्छे लग रहे हैं, लेकिन अगर एज कम्पेयर टू ऋतिक रोशन सर देखें तो ऋतिक रोशन सर बहुत अच्छे लगते हैं। हालांकि टाइगर श्रॉफ मुझे अच्छे लगते हैं, लेकिन ऋतिक रोशन सर की पर्सनैलिटी कुछ और डिफरेंट है। और इसके अलावा ना एक चीज ऐसे जो मैंने मतलब इस वीडियो के अलावा बता लेंगे, मैंने ये बात भी सुनी थी कि ऋतिक रोशन है वो हमेशा अपना शेफ अपने साथ रखते हैं। हाँ, ये चीज मैंने इनके बारे में सुनी है। तो आई थिंक खाने पीने के मामले में शायद वो अपने आप को काफी ज्यादा केयर करते होंगे। बिल्कुल, तो ओवरऑल बहुत अच्छी वीडियो थी, अच्छा लगा देखकर, और थोड़ी सी नहीं बहुत ज्यादा शर्म भी आ रही है मुझे और मौजम को मुझसे ज्यादा आ रही है। और इसी के साथ हमें इजाजत, हमारे वीडियोस करें, हमारे चैनल सब्सक्राइब करें, शेयर एंड कीप अस इन योर प्रेयर्स। टिल देन, गुड बाय।